एक कोड आ रहा है, तो चेक करेंगे प्रॉब्लम क्या है। 2 नंबर मिसफायर का मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर की कोड आ रहा है। ठीक है, तो 2 नंबर का कॉइल निकाल के रखो चेक करने के लिए, हो सकता है कॉइल शॉर्ट हो। तो सिंपल तरीका है, इसमें एक प्लग लगाएंगे, सेल्फ मार के चेक करेंगे। ठीक है, तो कॉइल इसका काम ही नहीं करा, मतलब कॉइल शॉर्ट है इसका, दूसरा कॉइल आगे चेक करेंगे। तो नया कॉइल मंगा लिया मैंने, तो अभी सेम प्रोसेस रहेगा। ठीक है, तो कॉइल फिट हो चुका है, तो फिल्टर वगैरह लगा के कोड इरेज करेंगे। तो अभी है ना, पहला गाड़ी चालू करा था तो